आज मैं अपने क्रेटिन के डिब्बे का दान कर देता हूँ क्योंकि इसको तो मैं ख़त्म कर नहीं पाया। वहाँ पे चलता है हम तीनों का लूडो का मैच, जिसमें फर्स्ट ये लड़का आया और मेरी किस्मत इतनी ख़राब है कि मैं कब से एक लाने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन एक आ ही नहीं रहा था। मुझे करानी थी मम्मी के कान की जाँच, तो मैं मम्मी को लेके मज़े से रास्ते में जा रहा था और अचानक से मेरी गाड़ी का टायर ही पंचर हो गया। कान दिखाने के लिए वैसे ही लेट हो रहा था, ऊपर से अब ये टायर भी पंचर हो गया। पंचर बनवाने के बाद हम लोग पहुँच जाते हैं क्लिनिक। वहाँ पे मैं करवाता हूँ मम्मी की जांच। कान के टेस्ट की रिपोर्ट तुरंत मिल जाती है, तो हम सोचते हैं क्यों ना डॉक्टर को भी दिखा ही ले। तो डॉक्टर के क्लिनिक भी हम लोग पहुँच जाते हैं और वहाँ पे नंबर लेके उनका इंतजार करते हैं। मम्मी का कान देख के डॉक्टर ने तो बता दिया है ऑपरेशन के लिए, जबकि ऑलरेडी एक ऑपरेशन हो चुका है।